25 वर्ड्स नेम हिंदी और इंग्लिश में। ये देखो बच्चों, ये है फॉल्कन, जिसको हिंदी में बोलते हैं बाज। बाज हवा में उड़ते हुए भी अपने शिकार की दिशा तुरंत बदल सकता है। ये है बच्चों मैना, जिसको हिंदी में भी मैना ही बोलते हैं। मैना शहर और गांव दोनों जगह आसानी से रह लेती है। ये है बच्चों पैरट, जिसको हिंदी में बोलते हैं तोता। तोते के पैरों की 2 उंगलियां आगे और 2 पीछे होती हैं, जिससे वे चीजों को आसानी से पकड़ लेता है। अब आई है बच्चों स्पैरो, जिसको हिंदी में बोलते हैं गोरैया। प्यारे बच्चों, गोरैया धूल में लौटकर अपने पंख साफ रखती है। ये देखो बच्चों, ये है क्रो, जिसको हिंदी में बोलते हैं कौआ। कौआ चेहरों को पहचान सकता है और उन्हें लंबे समय तक याद भी रखता है। ये है बच्चों पीजन, जिसको हिंदी में बोलते हैं कबूतर। कबूतर बहुत दूरी से भी अपना घर ढूंढ सकता है। अब आया है बच्चों ईगल, जिसको हिंदी में बोलते हैं चील। चील बहुत ऊंचाई पर उड़ते हुए भी जमीन पर छोटे जीव देख सकती है। ये है बच्चों आउल, जिसको हिंदी में बोलते हैं उल्लू। उल्लू अपनी गर्दन लगभग 270 डिग्री तक घुमा सकता है। ये देखो बच्चों, ये है डक, जिसको हिंदी में बोलते हैं बत्तख। बत्तख के पंखों में प्राकृतिक तेल होता है, जिससे वे आसानी से भीगते नहीं हैं। ये है बच्चों स्वैन, जिसको हिंदी में बोलते हैं हंस। हंस अपने बच्चों को कभी कभी अपने पीठ पर बैठाकर तैरता है। ये देखो बच्चों, अब आई है हैन, जिसको हिंदी में बोलते हैं मुर्गी। मुर्गी अलग अलग आवाजों से अपने चूजों को आवाज देती है। ये है बच्चों रोस्टर, जिसको हिंदी में बोलते हैं मुर्गा। मुर्गा अपनी जगह और समूह की रक्षा करने के लिए जोर से भंग देता है। ये है कुकू, जिसको हिंदी में बोलते हैं कोयल। नर कोयल काली होती है, जबकि मादा के शरीर पर सफेद धब्बे होते हैं। ये है बच्चों किंगफिशर, जिसको हिंदी में बोलते हैं नीलकंठ। ये पक्षी पानी से सीधी छलांग लगाकर शिकार पकड़ता है। ये देखो बच्चों, ये है वुडपैकर, जिसको हिंदी में बोलते हैं कठफोड़वा। कठफोड़वे की लंबी चोंच पेड़ों की दरारों से कीड़े निकालने में मदद करती है। ये है बच्चों क्रेन, जिसको हिंदी में बोलते हैं सारस। सारस अक्सर जीवन भर एक ही साथी के साथ रहता है। ये है बच्चों वल्चर, जिसको हिंदी में बोलते हैं गिद्ध। गिद्ध बहुत ऊंचाई पर उड़ते हुए भी भोजन की तलाश करते हैं। ये देखो बच्चों, ये है हुपो, जिसको हिंदी में बोलते हैं हुदहुद। हुदहुद खतरा महसूस होने पर अपनी कलगी फैला लेता है। ये है बच्चों कनेरी, जिसको हिंदी में भी कनेरी ही बोलते हैं। कनेरी पीले रंग के अलावा सफेद, नारंगी और लाल रंग में भी पाए जाते हैं। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है पिकॉक, जिसको हिंदी में बोलते हैं मोर। बारिश आने से पहले अक्सर मोर पंख फैलाकर नाचता है। ये है बच्चों पेंगुइन, जिसको हिंदी में भी पेंगुइन ही बोलते हैं। पेंगुइन अपने बच्चों को आवाज से पहचान लेते हैं। ये है बच्चों फ्लैमिंगो, जिसको हिंदी में बोलते हैं राजहंस। फ्लैमिंगो अक्सर एक पैर पर खड़ा होकर आराम करता है। ये है ऑस्ट्रिच, जिसको हिंदी में बोलते हैं शुतुरमुर्ग। शुतुरमुर्ग की आंखें उसके दिमाग से भी बड़ी होती हैं। ये है हमिंग बर्ड, जिसको हिंदी में भी हमिंग बर्ड ही बोलते हैं। हमिंग बर्ड पीछे की ओर भी उड़ सकता है। ये है बच्चों रॉबिन, जिसको हिंदी में भी रॉबिन ही बोलते हैं। रॉबिन सुबह सबसे पहले गाने वाले पक्षियों में से एक है। वेल डन प्यारे बच्चों, आज आपने सीखे हैं बर्ड्स नेम हिंदी और इंग्लिश में।